जनकपुर धाम सहित कला तथा नाट्य महोत्सव 2022 का आयोजन मिथिला विकास कोष के द्वारा जनकपुर नेपाल में किया गया, जिसमें नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री सामान्य माधव कुमार जी के द्वारा वरिष्ठ नर्तक श्री मोहित खंडलवाल जी को कला एवं संस्कृति को आगे बढ़ाते हुए सम्मानित किया गया। कार्यक्रम का शुरुआत गणेश पुष्पांजलि भरतनाट्यम शैली में तान्वी कर्ण, गायत्री कुमारी, रिमझिम कुमारी, प्रीति कुमारी के द्वारा किया गया एवं आई गिरिनंदिनी का कई स्वरूप एवं भगवती के नव रूपों का वर्णन किया गया एवं लोक नृत्य झिझिया झरनी, डोमकच, राम विवाह, अजुनाथ जैसे प्रस्तुति पर जनकपुर धाम जानकी मंदिर नृत्यक मोहित खंडवाल जी के प्रस्तुति से पूरा जनकपुर धाम गूंज उठा। जनता ने ताली बजा के आशीर्वाद दिया एवं कलाकारों ने जनता का मन मोह लिया। इन सभी का शानदार प्रस्तुति हुआ एवं सम्मान के साथ मोहित जी के ग्रुप का स्वागत किया गया। इस कार्यक्रम में विभिन्न राजनीतिक दल के वरिष्ठ नेता एवं कई विद्वान भी शामिल हुए। हे सुंदरी, हे मोहिनी, छीन जान तू बल्लभना, मत कर पाए मेरा। कौन बना ऐसा जना, डरू से भीत, भीत से डरू, तू अंतहीन जिए जाना, रक्त बूंद से जी उठने वाला, मैं रक्त बीज कहलाता हूँ। हे दुर्बुद्धि, हे मूढ़मते, जीत सके ना तू मुझे। हम मोहित खंडेवाल अहाँ सबके दिल से धन्यवाद कर रहल छी कि अहाँ सबके आशीर्वाद से नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री जी के हाथ से हमरा कला संस्कृति का लेकर आगे बढ़ावे के हेतु हमरा सम्मान कयल गेल। ई सम्मान लागी पूरा नेपाल का आर जतेक हमरा जे आशीर्वाद अहाँ सबसे भेट रहल छै, अहाँ सबके कोटि कोटि प्रणाम करै छी। अहाँ अपन एहन आशीर्वाद हमेशा बना के रखू ताकि मोहित आगे बढ़ते रह। आइ जनक नंदिनी सिया बहन के घर में प्रस्तुति दऽ के बहुत आनंद भेटल हमरा, जे हम वर्णन नहीं कर सकै छी। ई जनकपुर धाम के हम ऋणी छी जे अहाँ सबके आशीर्वाद से ई मौका मिलल हमर। आ पूरा जनकपुर धाम हमरा पता नहीं चले, राम जी के नाम से तो पूरा गूंजे छले। हाय मोहित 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 के टीम, नटराज के टीम मोहित के नाम से गूंज रहे। एकरा लगी बहुत बहुत धन्यवाद और प्रधानमंत्री जी का भी और अहाँ सबका भी।